हेलो दोस्तों, AK इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास इंटेक्स का होम थिएटर रिपेयर होने के लिए आया है। तो मैं आपको इसका मॉडल नंबर बता देता हूँ। यहाँ पर IT 1875 SUF, ठीक है। तो ये इसका दोस्तों मॉडल नंबर है। तो ये हमारा इंटेक्स का पुराने मॉडल है, ये वाला भी। तो मैं अब आपको बताऊँगा कि इसमें प्रॉब्लम हमारी क्या आई है ऐसी कि जो हमारे दोस्तों इसमें बहुत मंदी आवाज़ है। वैसे अभी मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने बोर्ड में लगा दिया और यहाँ पर हमारे दोस्तों लाइन है, यानी कि लाइन का मतलब है ऑक्स, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर सॉन्ग प्ले किया तो हमारे यहाँ पर फिर भी आवाज़ नहीं आ रही है। यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने सॉन्ग प्ले कर रखा है और यहाँ पर हमारी जो से दोस्तों इसकी पैनल की जो है वो है वॉल्यूम, वो भी हमारी तेज़ है और यहाँ से पीछे से भी हमारी फुल है। तो यहाँ पर हमने दोस्तों दोनों में देख लिया कि यानी कि आउटपुट वाले में, सॉकेट में, तो जैसे कि मैंने ऑक्स में लगा रखा है तो सब चीज़ की फुल आवाज़ है, तो फिर भी हमारी आवाज़ नहीं आ रही है। वैसे आपने सुन लिया होगा दोस्तों वैसे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर बिल्कुल भी आवाज़ बिल्कुल भी नहीं है। तो अब हमें करना क्या है दोस्तों, पहले इसे खोलते हैं और फिर इसे देखते हैं दोस्तों इसमें प्रॉब्लम हमारी क्या है जिसकी वजह से दोस्तों मंदी आवाज़ आ रही है। तो यहाँ पर हमने इसे खोल लिया है सारे को और अभी मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इसका बोर्ड है दोस्तों यहाँ पर 20-25 बोर्ड, ठीक है। तो यहाँ पर 20-25 बोर्ड है, आपको दिख रहा होगा दोस्तों। यहाँ पर ये 20-30 वाला नहीं है, ये 20-25 वाला है, जो उनसा इसमें लंबी IC वाले आता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अभी आपको दिखाऊंगा ये जो वॉल्यूम है। सबसे पहले तो दोस्तों वॉल्यूम को डायरेक्ट करके देखेंगे कि हमारी आवाज़ सही है या नहीं है। तो यहाँ पर मैंने वॉल्यूम को खोलता हूँ और फिर आपको भी एक बार दिखाता हूँ दोस्तों यहाँ पर बोर्ड को। तो सबसे पहले मैंने इसे बोर्ड को खोला और अभी मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, मैंने वॉल्यूम इसका इसे बदल लेते हैं, ठीक है। तो इसका वॉल्यूम जो है हमें सबसे पहले इसका बदलना होगा, क्योंकि दोस्तों ये वॉल्यूम की वजह से भी हमारी ये प्रॉब्लम आ जाती है। पर ये नहीं है कि दोस्तों ये वॉल्यूम की वजह से प्रॉब्लम आवे आपकी। तो यहाँ पर हमें कैसे चेक करना है अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले तो हमें दोस्तों इसकी वॉल्यूम बदलनी होगी और वॉल्यूम बदलने के बाद मैं अभी आपको भी वैसे दिखाऊंगा कि हमारा चलता है या नहीं चलता है। तो यहाँ पर मुझे इसकी वॉल्यूम चेंज करनी होगी और फिर मैं आपको फाइनली एक बार आपको दिखाऊंगा कि आवाज़ आई है या नहीं आई है। तो यहाँ पर वॉल्यूम को मैं चेंज करूँगा अभी आपके सामने। तो थोड़ा मैंने वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है। तो यहाँ पर मैंने इसका शील्ड वायर से हटानी है जिससे कि दोस्तों यहाँ पर प्रिंट ना फटे। तो दोस्तों हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, कर रखा है तो बहुत अच्छी बात है। और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लेना जिससे कि आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड न्यू वीडियो मिलती रहे डेली। तो यहाँ पे इसे खोल लेते हैं यानी कि निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसे इसमें डाल दिया है या वॉल्यूम को। तो यहाँ तीसरी पिन वाली भी हम इसे ऐसे कर लेंगे, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो यहाँ पे दोनों वॉल्यूम को चेंज कर देना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों वॉल्यूम हमारी चेंज हो चुकी है। तो अब हमें करना क्या है दोस्तों, हमारी वॉल्यूम तो चेंज हो गई है, पर हमारे दोस्तों अभी आवाज़ देखेंगे कि हमारी पहले की जैसी है या फिर हमारी चेंज हुई है या नहीं हुई है। तो यहाँ पर मैं अभी आपको दिखाऊंगा वैसे। तो यहाँ पर मैं अभी चालू करके आपको आपके सामने दिखाऊंगा। तो यहाँ पर मैंने दोस्तों इसे लगाया बोर्ड को। तो अभी हम देखते हैं दोस्तों, क्या पता इसे वॉल्यूम को चेंज करने पे ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाए, पर फिर भी हमें डाउट हो सकता है। पहले हम इसे करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसे लगा लेते हैं और अभी मैं आपको भी दिखाऊंगा कि यहाँ पर चलता है या नहीं चलता है। तो दोस्तों ये नहीं है कि ये हमारी वॉल्यूम चेंज करने पे हमारी ये प्रॉब्लम हो सकती है सॉल्व, पर हमें अभी चेक करना होगा और अभी मैं आपको भी दिखाऊंगा। क्योंकि दोस्तों कई फॉल्ट हमारे पास ऐसी आई हैं कि जैसे मैंने सब चीज़ देख लिया फिर भी हमारी वॉल्यूम में प्रॉब्लम निकली। तो इसमें देखते हैं कि हमारी वॉल्यूम में तो दिक्कत नहीं थी, क्या पता इस वजह से दोस्तों हमारी आवाज़ मंदी आ रही हो। तो यहाँ पर इस वजह से भी हमारे दोस्तों ये दिक्कत कर जाता है कि वॉल्यूम ज़्यादा दिन हो जाते हैं, तो इसके वजह से वो हमारी आवाज़ ठीक नहीं आती है। तो यहाँ पर मैं ऑक्स वाली लीड लगाता हूँ और अभी आपको एक बार चला के भी दिखाऊंगा हमारी हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पर मैंने इसे लगा लिया है, ठीक है। इसे सेट कर लिया है और अभी मैं आपको इसे चला के दिखाऊंगा वैसे। तो मैंने ऑक्स के वाले और जो आउटपुट स्पीकर है वो भी हमने वो लगा लिए हैं। तो यहाँ पर मैं अभी चला के दिखाता हूँ अभी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसे ऑन करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों ऑन हो चुका है। तो अब मैं आपको यहाँ पर एक बार और दिखाऊंगा, ठीक है।
तो यहाँ पर मैंने बोर्ड में लगाया तो यहाँ पर ऑन हो चुका है। तो अभी मैं आपको इसे चला के दिखाता हूँ दोस्तों, ये प्रॉब्लम सॉल्यूशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा, अभी मैं इसे चलाता हूँ आपके सामने, ठीक है। तो मैंने जो जो बताया दोस्तों आपको, ऐसे ही आप इसे ठीक कर सकते हो। तो 20-25 वाला बोर्ड भी दोस्तों सिंपल ही है। तो मैंने यहाँ पे जैसे तेज़ आवाज़ किया तो यहाँ पर हमारे दोस्तों अभी भी वही प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर अभी हमारी ठीक नहीं हुई है, मैंने तेज़ आवाज़ किया फ़ोन में से। तो यहाँ पर जैसे कि मैं देखता हूँ तो अभी भी हमारी तेज़ आवाज़ बिल्कुल भी नहीं हुई है। तो दोस्तों अब हमें करना क्या है कि हमारे दोस्तों ये ऑडियो बोर्ड तो थोड़ा सा छोटा सा ही है, तो इसमें कुछ हमारे दोस्तों दिक्कत नहीं है। तो अब हमें जो ये आईसी लगी रहती है बेस वाली, और यहाँ पर हमारे आउटपुट के स्पीकर के लिए अलग रहती है, इसमें 2 आईसी रहती है, यानी कि 20-25। तो दोस्तों इन्हें निकालते हैं और फिर आपको भी एक बार दिखाएंगे कि कैसी हमारी आईसी दिखने में रहती है। तो मैं यहाँ पर आपके सामने भी निकालता हूँ और अभी आपको भी दिखाऊँगा कि 20-25 देखने में कैसी रहती है आईसी। तो मैंने पहले भी इसके ऊपर वीडियो बना रखी है 20-25 आईसी के होम थिएटर के ऊपर। तो यहाँ पर दोस्तों ज़्यादातर इसमें जो है कि हमारी आईसी ख़राब निकलती है ज़्यादातर, वॉल्यूम हमारी ख़राब नहीं होती इतनी जल्दी। तो यहाँ पर हमने दोस्तों वैसे वॉल्यूम को भी चेंज करके देख लिया था, जिससे कि कोई डाउट ना रहे। तो सबसे पहले दोस्तों हमने ऐसे ही चेक किया। तो यहाँ पर हम इसे देख लेते हैं, इसे निकाल के। तो दूसरी आईसी इसमें डाल के भी देखेंगे। तो यहाँ पर हमारे दोस्तों ये निकल चुकी है। तो यहाँ पर हम अब इसे आपको भी दिखाते हैं कैमरे के पास लाके कि देखने में कैसी है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों, यहाँ से हमारी फट रही है। तो इस वजह से दोस्तों ये प्रॉब्लम हमारी आ चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, तो ये बिल्कुल फटी हुई है, ठीक है। तो यह अब हमें करना क्या है कि दूसरे वाली आईसी हम इसमें चेंज करके देखते हैं अब, दो सेम नंबर की 20-25 ही। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो दूसरी आईसी मैं अभी आपको दिखाना चाहता हूँ, वो वाली भी जो उनसे मैं डालता हूँ अभी, ठीक है दोस्तों। तो मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि कौन सी आईसी है हमारी दूसरे वाली। तो ये नई डालनी है, पुरानी कोई नहीं डालनी, पुरानी तो वैसे दोस्तों ख़राब ही रहती है। तो यहाँ पर हम नई डालते हैं। तो यहाँ पर हमारे 20-25 दोस्तों यहाँ पर आईसी है, और इसकी तरफ एक दोस्तों यहाँ पे एक निशान भी रहता है, यानी कि गोल घेरा सा। तो उसकी तरफ से हमारी सीधी रहती है, मैंने आपको बता रखा है यूट्यूब में चलती है ये आईसी। तो यहाँ जो पीसीबी है यानी कि बोर्ड है जो, उसमें भी ऐसी, उसमें भी गुथा रहता है दोस्तों। तो सेम ऐसी आपको लगानी है, उल्टा सीधा ऐसी पता चलता है इसमें भी। तो यहाँ पर हमारा दोस्तों एक निशान बना रहता है आईसी पे कोने पर। तो यहाँ पर हम इसे लगा लेते हैं हीट सिंक को। तो यहाँ पे हीट सिंक भी बहुत दोस्तों बारीक है, इस वजह से ये फूक जाती है। तो यहाँ हम इसे पूरी सोल्डिंग कर लेते हैं अच्छे तरीके से, जिससे कि हमारे दोस्तों को इसमें फॉल्ट ना बने और दोबारा से। तो यहाँ पर हमने इसे सोल्डिंग अच्छी तरीके से कर दी है। और अब दोस्तों हम इसे चला के देखते हैं फाइनल एक बार। तो यहाँ सपा भी कर लेंगे, जिससे कि हमारे दोस्तों यहाँ पर कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे दोस्तों सोल्डिंग अच्छी तरीके से हो चुकी है, और अब हमने इसे थिनर से भी सपा कर दिया। तो अब हम आपके सामने इसे चलाते हैं और फिर आपको भी एक बार दिखाते हैं, ठीक है। तो इसके ऑक्स वाली जो लीड है वो लगाएंगे, और आउटपुट वाली भी आपको एक बार स्पीकर भी चला के दिखाएंगे दोस्तों यहाँ पर। तो दोस्तों वैसे इसमें जो जो प्रॉब्लम थी मैंने इसका आपको दिखा दिया है कि कैसे कैसे ठीक करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम इसमें आउटपुट वाले स्पीकर जो है उसे लगा लेते हैं। तो ठीक है, यहाँ पर लगा ले है, और अब मैं बोर्ड में लगाता हूँ इसके प्लग को। तो यहाँ पर हमने बोर्ड में लगा ले है। तो यहाँ पर अभी आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी आवाज़ आ चुकी है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो सॉन्ग प्ले करके, तो यहाँ पर मैंने सॉन्ग प्ले किया, और अब मैं यहाँ पर आपको दिखाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर हमारा चला है या नहीं चला है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा चल चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। अभी मैं आपको चला के दिखाऊंगा एक बार, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर मैंने फुल आवाज़ किया, और अब मैं दिखाना चाहता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हमारा दोस्तों फुल चल चुका है, जैसे कि आपको देख रहे होंगे यहाँ पर महसूस हो रही होगी आवाज़ दोस्तों। यहाँ पर अभी हमारे दोस्तों बेस नहीं चली है, क्योंकि हमारे दोस्तों बेस वाला स्पीकर भी ख़राब है। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरीके से चल चुकी है। तो हमारे बेस वाली आईसी भी ख़राब है, स्पीकर कह रहा था मैं। तो आई होप गाइस सबको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।